हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अर्जुन। आज हम बात करेंगे खांसी आना, सांस फूलना, थोड़ा बहुत चल रहे हैं उससे सांस फूलने लगती है बहुत जल्दी, कमजोरी महसूस होना, इसके आयुर्वेदिक उपचार के बारे में। इसमें सबसे पहले जो हम लेते हैं, सिरप काश दमन करके आती है, उसे में लेना 2-2 चम्मच लेना है दिन में 2 बार, सुबह शाम, गुनगुने पानी के साथ। दूसरे नंबर जो इसमें आता है वो आता है अवस्था अवलेह। ये आता है, इसे में 1-1 चम्मच लेना, सुबह दोपहर शाम लेना है। खाना खाने के बाद गुनगुने पानी के साथ लेना, दूध के साथ भी ले सकता है। और थोड़ी एक्सरसाइज करनी है, अनुलोम विलोम करना है। इससे काफी आराम मिलता है। ऐसे आयुर्वेदिक उपचार की जानकारी के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।